के मौसम में खांसी और जुकाम और बुखार की समस्याएं ये आम होने लगती हैं। इसके लिए हम क्या कुछ नहीं करते। कभी अदरक की चाय पीते हैं, कभी तुलसी की चाय पीते हैं, लेकिन आज हम आपको काली मिर्च से बनने वाली चाय बनाना सिखाएंगे और उसके फायदों के बारे में भी चर्चा करेंगे और ये भी जानेंगे कि काली मिर्च को दिन भर में कितना खाना चाहिए जिससे वो नुकसान न करे। काली मिर्च मसालों की रानी मानी जाती है, जिससे न केवल खाने का स्वाद बदलता है बल्कि स्वास्थ्य भी ठीक रहता है। काली मिर्च स्वाद में तीखी और पित्त पैदा करने वाली होती है। अगर इससे बनी चाय पी जाए तो आपको मौसमी बीमारियों से जैसे सर्दी, जुकाम, खांसी और बुखार से छुटकारा मिल सकता है। यही नहीं, काली मिर्च की चाय पीने से पेट हमेशा ठीक रहता है। दोस्तों, दिन में आप 500 mg से लेकर 1 ग्राम तक की काली मिर्च का सेवन कर सकते हैं। काली मिर्च की चाय बनाने के लिए सबसे पहले आप 1 कप पानी को उबाल लीजिए, फिर उसमें आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल दें। आप चाहें तो इसमें अदरक का रस भी मिक्स कर सकते हैं और इसे 2 से 3 मिनट उबालना है। फिर छान लीजिए और इसमें शहद मिलाकर दिन में 2 बार आपने पीनी है। अब जानते हैं इसके फायदों के बारे में। इसमें एंटीऑक्सीडेंट होता है जो फ्री रेडिकल्स से बचाता है। सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार और सांस से संबंधित बीमारी से ये आराम दिलाता है। पेट के लिए ये बढ़िया है, गैस और डायरिया से भी बचाव करता है। लीवर में बॉयल जूस बनाने का काम तेज करता है और साथ ही मुंह में लार बनाए रखता है, जिससे खाना आराम से हजम हो जाता है। वे लोग जिनके शरीर में पित्त हर वक्त बढ़ा रहता है, उन्हें काली मिर्च की चाय का सेवन काफी सोच समझकर करना चाहिए, क्योंकि ये शरीर में पित्त पैदा करने का काम करती है। जिन लोगों को अल्सर, शरीर के अंगों में सूजन, स्किन, रेशे और पित्त की समस्या होती है, उन्हें यह चाय कम पीनी चाहिए, नहीं तो दोष बढ़ सकता है। आपको दिन में 2 से 3 बार इस चाय का सेवन करें तो आपकी पुरानी से पुरानी खांसी भी एकदम से ठीक हो जाती है, क्योंकि खांसी में ये रामबाण की तरह काम करती है। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी काली मिर्च की चाय के फायदों के बारे में। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर जरूर कीजिए ताकि वो भी इसका फायदा उठा सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्थ्यवर्धक जानकारी लेकर आते रहेंगे, तो जुड़े रहिए रेमेडी अपडेट्स के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।